हेलो दोस्तों, आज हम अपनी मशीन पर आए हैं जहां पर हमारे इरशाद भाई एक सिंगल कॉफ में कॉफ लगाएंगे स्टेप बाय स्टेप। इरशाद भाई क्या कर रहे हो आप? ये सिंगल कॉप लगा रहे हैं भाई। एम आई की सिंगल कॉफ लगा रहे हो? क्या आप इसे एक ही शॉट में लगा दोगे? पूरी कोशिश करेंगे। चलो देखते हैं इसका रिज़ल्ट। ये बिल्कुल लाइव बना रहे हैं, लाइव, कोई एडिटिंग नहीं, कोई कुछ नहीं, बिल्कुल लाइव। देखो इन्होंने कॉफ रख दी है, हम उस पर टेप लगाने जा रहे हैं। ये बॉन्डिंग कर रहे हैं ट्रैक टू ट्रैक। ये देखो दोस्तों, हमारी बॉन्डिंग ट्रैक टू ट्रैक हो रही है। बिल्कुल अच्छे से। अब ये प्री बॉन्डिंग स्टार्ट है। और देखो एक पैनल कितनी देर में रिपेयर हो जाता है वो भी चेक हो जाएगा। बिल्कुल भी कॉप भाग नहीं रही है इसकी हमारी, बिल्कुल ट्रैक टू ट्रैक, बिल्कुल ट्रैक टू ट्रैक। ये PRF का 960S मॉडल है। ये मशीन हमारे पास कम से कम 5 साल से हम इस मशीन को यूज़ कर रहे हैं। अगर दोस्तों आपका भी टीवी ख़राब है, टीवी में लाइंस आ रही हैं और पिक्चर नहीं बन पा रही है, या पिक्चर डिस्प्ले नहीं है बन रहा है, तो आप अपना टीवी भी चेक करा सकते हैं। आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको अपना मोबाइल फ़ोन नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये PCB बॉन्डिंग हो रही है। ये हमारे शायद मैंने ट्रैक मैच कर दिए हैं। अब इस पर हम PCB बॉन्डिंग कर दे रहे हैं। तकरीबन 5 मिनट में एक पैनल रिपेयर हो जाता है अगर सारा सामान अवेलेबल है अपने पास, और बढ़िया रिज़ल्ट मिल जाता है हमें। बॉन्डिंग हो गई है। अब हम इसका रिजल्ट चेक करते हैं। देखो दोस्तों, हमारा पैनल रिपेयर हो चुका है। अब इसमें ये वाली कॉप भी ख़राब है, ये कॉप और चेंज होगी, हमारा पैनल बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसमें कोई लाइन नहीं है, कुछ नहीं है, बिल्कुल बढ़िया तरीके से कॉफ लग गई है। तो वीडियो को पॉज करते हैं, अभी उसको कॉफ को रिप्लेस करते हैं, फिर देखते हैं रिज़ल्ट। देखो दोस्तों, ये वाली कॉफ लग गई है, अब इसमें कोई लाइन नहीं है।
बिल्कुल कोई लाइन नहीं है, वन शॉट में पैनल रिपेयर हुआ है हमारा सिंगल कॉफ। ठीक है दोस्तों, चलो शुक्रिया। अगर आपको हमारे पास से कोई टीवी रिपेयर कराना है तो टीवी रिपेयर करा सकते हैं।